दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हिना। हिना किचन में आप लोग का स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही कचौड़ी, दाल कचौड़ी। इसके लिए आपको चाहिए 2 कप मैदा, आधा कप रिफाइंड ऑयल, ये है अजवाइन, ये है नमक। अब मैं इसे गूंद देती हूँ। यहाँ मैदा मैंने गूंद लिया है। अब मैं इसे कुछ देर के लिए रख देती हूँ ढक के। ये है दाल कचौड़ी की फिलिंग के लिए। दाल को मैंने 4-5 घंटे के लिए भिगो दिया है। इसमें मैं अब इसे पीसूँगी। इसमें हरी मिर्च एक, थोड़ी सी अदरक और लहसुन और नमक दे के मैं इसे दरदरा पीस लूँगी। पैन मैंने ले लिया है, इसमें तेल गरम हो गया है। इसमें जीरा, एक चुटकी भर जीरा हो गया। उसमें अब कटा हुआ प्याज, देखिए गोल्डन ब्राउन हो गया। उसमें एक जो मैंने दाल जो पीस के रखा था, ये दाल लाल मिर्च, 2 चम्मच सत्तू। ये देखिए जो दाल मैंने तैयार किया था वो भुना गया है। गैस मैंने बंद कर दी है। इसमें कटा हुआ हरा धनिया मिला के आप इसे, ये देखिए जो अंदर का फिलिंग है कचौड़ी का वो तैयार है। अब मैं इसे भरूंगी। ये देखिए दोस्तों जो मैंने कचौड़ी का मैदा तक, मैं इसे यहाँ रिफाइंड लगा रही हूँ। आप चाहें तो इसमें घी भी लगा सकते हैं। अब इसमें थोड़ा सा मैदा छिड़कना है। इसे इस तरह से फोल्ड करना है। फिर एक बार इस तरह से इसे बेलना। इसको इस तरह से मोड़ना है। इसे 20 से इसे हाथों से इस तरह से करना है। आप चाहे तो इसे बेल भी सकते हैं। ये जो फिलिंग्स मैंने बनाई है इसे पूरा नहीं भरना है, बस थोड़ा सा भर के इस तरह से हाथों से इस तरह से दबाना है। इस तरह से आपको और भी बनानी है। ये देखिए मैंने इसे याद रहे गैस का फ्लेम लो रहना चाहिए, नहीं तो फिर अंदर तक अच्छा से नहीं बनेगा कचौड़ी। ये देखिए दोस्तों कचौड़ी बनके तैयार है। इसके साथ आप आलू की सब्जी
मेरे पास बनी हुई थी पहले से। ये प्याज और ये टमाटो सॉस मैंने गार्निश के लिए इसे रखा है। अब इसे देखिए, मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए कितना लेयर वाला बना है। आप इसे घर में वो जरूर ट्राई करिए, कैसा बना है मुझे कमेंट करके बताइएगा। अब मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। ठीक है, मिलती हूँ अगली वीडियो में अगली रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।